मतलब क्या होता है मतलब पता होता है कि वहां आ रहा है पानी होता है का हुआ हुआ और घंटा बोलते नहीं पानी होता है एक मिनट था ये तो थोड़ा थोड़ा होता है ये होता है ये 2 लाख नाम लगा ठीक हो गया जो थोड़ा बैठ लगा कितना वो बैठ बहुत मतलब क्या होता है मतलब पता होता है कि वहां आ रहा है पानी होता है का हुआ और घंटा बोलते नहीं पानी होता है एक मिनट था ये तो थोड़ा थोड़ा होता है ये 2 लाख नाम लगा ठीक हो गया जो थोड़ा बैठ लगा कितना वो बैठ बहुत